गुड मॉर्निंग एवरीवन। अभी अभी मैंने नया माल खोला है, वॉकआउट ईयर का, बहुत बेहतरीन चीज है। और खोलते ही मेरे पास एक सर आए हैं, उनको देखते ही चीज पसंद आ गई तो उन्होंने सीधे बोला, सर भैया पैक कर दो, रेट का कोई दिक्कत नहीं है। तो आप, मैं भैया से आपसे बात करा देता हूँ। दुकानदार तो अपनी तारीफ करता ही है। तो ये विद्या सर है हमारे, तो इनसे आप खुद ही पूछ लीजिए चीज कैसी है। हाँ, मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, ये बहुत जेन्युइनली वैसे ही मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है। मेरे को 2 साल यहाँ इस शॉप पे शॉपिंग करते हुए हो गया। काफ़ी अच्छी क्वालिटी और जो ट्रेंड के हिसाब से होता है और आपको यूनिक जो आपको लगता है कि हाँ मुझे जो सब लोग पहनते हैं इस टाइप का ना मिले, तो कुछ यूनिक मिलता है यहाँ। आप लोग आके कभी भी यहाँ एमजी केयर में विजिट कर सकते हो। तो भैया, दुकानदार अपनी खुद तारीफ करता है, आपने भैया से सुन लिया होगा। ये रेगुलर कस्टमर जब भी आते हैं तो हमेशा बोलते हैं, भैया आपके हाथ में कुछ ना कुछ नया मिलता है। तो हर बार मेरे से कुछ ना कुछ खरीद के ले जाते हैं। तो विद्या सर से आपसे एक्सपीरियंस सुन लिया होगा, तो मैं थैंक यू बोलना चाहूँगा विद्या सर को। हाँ, और रियल में होगा। अगर आपको आर्मी का सामान भी चाहिए, अगर आपको रुक वगैरह या कोई जो आर्मी यूज करती है उस टाइप का आइटम या कोई टूल्स हो गए, ये चीजें भी यहाँ इजीली मिल जाती हैं। आपको ज्यादा ढूंढना नहीं पड़ेगा कि मेरे को कहाँ मिलेगा इस टाइप से। सारा स्टफ हमारे पास मिल जाता है, भैया ने खुद आपको बता दिया है। तो प्लीज हमारे एमएमजी गैस रानीखेत में विजिट करिए। अगर आप नहीं आ सकते, दूर हैं, तो मेरे दिए गए कॉन्टेक्ट में मुझे फोन करिए, आपके घर बैठ के मैं आपका सामान पहुंचाऊंगा। थैंक यू दोस्तों।